Assalamu alaikum students. Today we are starting a new lesson that is main agricultural products of the Muslim world on page number 10. In this chapter, we will study about main agricultural products of the Muslim world and how they are developing economy of a region. First of all, I would like to define you what is agriculture. Students, agriculture is the word of two components, that is agri and culture. Agri means soil and culture means cultivation. अब आपको इससे अंदाज़ा हो गया होगा कि agriculture जो है वो ज़मीन पर की जाने वाली काश्तकारी को कहते हैं. Agriculture को उर्दू में ज़रई मसनूआत कहा जाता है. इन सिंपल वर्ड्स, एग्रीकल्चर इज़ द प्रोसेस ऑफ कल्टीवेशन ऑफ लैंड एंड सॉइल फॉर प्रोडक्शन पर्पस. एंड मुस्लिम वर्ल्ड मीन्स दोज कंट्रीज वेयर द मजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन इज मुस्लिम और दोज कंट्रीज विच आर ऑफिशियली डिक्लेयर्ड इस्लामिक स्टेट्स. फॉर एग्जाम्पल, पाकिस्तान, Iran, Iraq, Turkey, all these countries are called Muslim countries. Let's discuss some main agricultural products of the Muslim world. Number one is wool. Wool is very useful product of Muslim countries. Woolen cloth keep warm in winter season. The sheep of Kazakhstan give highest quality wool in the world. The Muslim world produce 10% of the world wool from Iran, Afghanistan, Pakistan, Turkey and Central Asian states. Students, wool is the hair that grows on sheep and on some other animals. Wool is used for carpets, warm clothes and blanket and also many other things. Students, wool jo hai ye ek bahut hi zyada useful product hai Muslim countries mein aur ye zyadatar winter mein use kiya jata hai. Iske kapde jo hain, clothes jo hum pehante hain winter mein, wo wool ke hote hain. कज़ाकिस्तान की जो शीप हैं वो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट क्वालिटी का वूल प्रोवाइड करती हैं. इसके अलावा जो हमारी मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल ईरान, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, टर्की और जो हमारी सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं, वो 10% वूल प्रोड्यूस करती हैं. नंबर टू इज़ कॉटन. Cotton is most important and leading agricultural crop of Muslim world. Cotton fabric clothes are thinnest and finest fabric. Muslim countries produces 20% of the world cotton. Pakistan, Egypt, Turkey, Uzbekistan and Sudan. Students, cotton is a leading cash crop. Cotton crops earns the country largest revenues and we use cotton clothes especially in summer season. We usually wear it in summer season because it absorbs the moisture released from our body as sweat. Students, Muslim countries mein Pakistan, Egypt, Turkey, अज़बेकिस्तान एंड सूडान, ये वो कंट्रीज़ हैं जो कि 20% कॉटन प्रोड्यूस करती हैं. कॉटन की एक क्वालिटी ये भी है कि हम इसको ईज़िली वॉश भी कर सकते हैं और इसको बॉयल भी कर सकते हैं ताकि इसके अंदर जो भी जर्म्स या बैक्टीरिया हैं वो ख़त्म हो जाएं. नंबर थर्ड इज़ शुगर. Sugar is the product obtained from the juice of sugarcane. It is also important crop of a Muslim world. Sugar is obtained from the juice of sugarcane. Pakistan,
produce 3.5% of the world's sugar. Students, sugar यानी चीनी जो है वो sugar cane से बनाई जाती है. Sugar cane के जूस को एक पैन में डाला जाता है और जब जूस जो है वो स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है तो उसमें सिर्फ शुगर के क्रिस्टल्स रह जाते हैं और फिर ये शुगर में कन्वर्ट हो जाती है. शुगर जो है वो मोस्टली केक्स और स्वीट्स के लिए इस्तेमाल की जाती है. एंड इफ़ वी टॉक अबाउट पाकिस्तान, तो पाकिस्तान में भी 3.5% जो है वो शुगर प्रोड्यूस की जाती है. नंबर फोर्थ इज वीट. वीट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फूड क्रॉप ऑफ मुस्लिम वर्ल्ड. मैनी कंट्रीज हैव बीन इम्पोर्ट ह्यूज क्वालिटी ऑफ वीट, बट पाकिस्तान एंड टर्की आर अमंग द वेरी फ्यू नेशंस दैट कैन ग्रो इनफ टू फीड द होल ऑफ देयर पॉपुलेशन. द मुस्लिम वर्ल्ड प्रोड्यूस 17% ऑफ द वर्ल्ड वीट. स्टूडेंट, वीट कहते हैं गेहूं या गंदम का आटा जो हम खाते हैं उसको वीट कहते हैं. एंड इट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ फूड ऑन अर्थ. इट इज़ ऑल्सो वेरी बेनिफिशियल फॉर आवर हेल्थ बिकॉज इसके अंदर जो है वो कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, फाइबर्स और बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो कि हमारे बॉडी को हेल्दी रखते हैं. 17% मुस्लिम वर्ल्ड जो है वो वीट को प्रोड्यूस करता है, लेकिन पाकिस्तान और टर्की ये दो कंट्रीज ऐसे हैं जो कि बहुत ह्यूज क्वांटिटी में वीट प्रोड्यूस करते हैं. इनको किसी से इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जो कि इन दोनों कंट्रीज़ की पूरी पॉपुलेशन के लिए काफ़ी रहता है. नंबर फिफ्थ इज़ राइस. राइस इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्रॉप ऑफ मुस्लिम वर्ल्ड. वर्ल्ड बेस्ट राइस प्रोड्यूस बाय बांग्लादेश एंड इंडोनेशिया. पाकिस्तान ऑल्सो ग्रो गुड क्वालिटी ऑफ राइस. मुस्लिम कंट्री प्रोड्यूस 18% ऑफ द राइस ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड. स्टूडेंट्स, राइस जो है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा खाने वाला फूड क्रॉप है. राइस इज़ अ फूड क्रॉप ऑफ समर सीज़न एंड इट नीड्स आर डायरेक्टली हीट फ्रॉम सन टू ग्रो एंड अ ह्यूज क्वांटिटी ऑफ वाटर. स्टूडेंट्स, मुस्लिम कंट्रीज़ के 18% एरिया पर जो है वो राइस ग्रो किया जाता है. पाकिस्तान, बांग्लादेश एंड इंडोनेशिया ये तीनों वो कंट्रीज़ हैं जो कि सबसे बेहतरीन किस्म का राइस प्रोड्यूस करती हैं. नंबर सिक्स इज़ टी. टी प्रोडक्शन कल्टीवेशन ऑफ द टी प्लांट यूजुअली डन इन लार्ज कमर्शियल ऑपरेशन. द प्लांट अ स्पीशीज ऑफ एवरग्रीन कैमेलिया साइनेंसिस इज वैल्यूड फॉर इट्स यंग लीव्स एंड लीफ बर्ड्स फ्रॉम विच द टी बेवरेज इज प्रोड्यूस. दिस आर्टिकल ट्रीट्स द कल्टीवेशन ऑफ द टी प्लांट. स्टूडेंट्स, कैमेलिया साइनेंसिस जो है वो चाय के पौधे को कहते हैं. इससे जो हम पत्तियां हासिल करते हैं उसको सुखाया जाता है और फिर वो कमर्शियल इंडस्ट्रीज़ में उससे चाय की पत्ती बनाई जाती है. इसके अलावा इससे कॉस्मेटिक्स वगैरह भी बनाए जाते हैं. इसकी जो छोटी पत्तियां होती हैं उसकी ज़्यादा अहमियत इसलिए है क्योंकि उसके अंदर बेवरेज होता है, क्योंकि उन्हीं के अंदर से चाय का रस निकाला जाता है. नंबर सेवेंथ इज़ कॉफ़ी. ब्राज़ील. द प्रोडक्शन ऑफ कॉफ़ी हैज़ प्लेड अ पिवोटल रोल इन द डेवलपमेंट ऑफ ब्राज़ील एंड कंटिन्यूज टू बी अ ड्राइविंग फोर्स इन द कंट्रीज इकोनॉमी. वियटनाम, रिलेटिवली न्यू टू द इंटरनेशनल कॉफ़ी ट्रेड, वियटनाम हैज़ क्विकली बिकेम वन ऑफ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर. कोलंबिया, इंडोनेशिया, इथोपिया.
स्टूडेंट्स, कॉफ़ी जो है वो कॉफ़ी सीड से हासिल की जाती है। कॉफ़ी सीड्स को पहले रोस्ट किया जाता है, उसके बाद उसको ग्राइंड करने के बाद इससे उसका अरोमा जो है वो सिक्योर रहता है। ब्राज़ील भी जो है वो कॉफ़ी से अपनी कंट्री को बेनिफिट पहुंचा रहा है। इसके अलावा वियतनाम, कोलंबिया, इंडोनेशिया, इथोपिया, ये तमाम कंट्रीज़ भी जो हैं इंटरनेशनल ट्रेड कर रहे हैं कॉफ़ी से। नंबर 8 इज़ रबर। अ नंबर ऑफ नेशंस इन साउथ ईस्ट एशिया एंड इंडिया आर द टॉप प्रोड्यूसर ऑफ नेचुरल रबर इन द वर्ल्ड। द रबर प्रोडक्ट्स ऑफ कमर्शियल सिग्निफिकेंस आर प्रोड्यूस्ड बाय प्रोसेसिंग द लेटेक्स कलेक्टेड फ्रॉम द रबर ट्री। The material is useful for its high resilience, waterproof properties and large stretch ratio. Students, rubber की दो types होती हैं। एक होते हैं natural rubber और दूसरा synthetic rubber. Natural rubber जो है वो हम rubber tree से हासिल करते हैं। जब ट्री को काटा जाता है तो उसके अंदर से एक वाइट मिल्की लिक्विड निकलता है जिसको लैटेक्स कहते हैं, और फिर लैटेक्स से जो है वो उसको रबर की फॉर्म में लाया जाता है। जबकि सिंथेटिक रबर जो है वो आर्टिफिशियल रबर होती है जिसको लेबॉरेटरीज में बनाया जाता है। रबर जो है वो हूस पाइप्स बनाने में, मशीनरीज बनाने में, शूज़ बनाने में और इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा साउथ ईस्ट एशिया और इंडिया में जो है वो रबर बहुत अच्छी क्वालिटी का प्रोड्यूस किया जाता है। नंबर 9 इज़ कोकोआ। द कोकोआ बीन और सिंपली कोकोआ विच इज़ आल्सो कॉल्ड द कोको बीन और कोकोआ इज़ द ड्राइड एंड फुली फर्मेंटेड सीड ऑफ थ्यूरम कोकोआ from which cocoa solids, a mixture of non-fat substance, a cocoa butter, the fat can be extracted. Malaysia produced about 18% of the world's cocoa supply. Students, cocoa जो है वो seeds होते हैं जिसको हम cocoa beans भी कहते हैं। ये basically जो आपने देखा होगा cocoa powder होता है जो कि हम chocolates और स्वीट्स बनाने में इस्तेमाल करते हैं, उसको कोकोआ कहते हैं। काकाओ सीड्स जो हैं हम पहले इसको ड्राई करते हैं, उसके बाद इसको पाउडर फॉर्म में लेकर आते हैं। इसके अलावा इससे बटर भी बनाया जाता है। मलेशिया जो है वो 18% जो है वो कोकोआ सप्लाई करता है। स्टूडेंट्स, दीज आर द प्रोडक्ट्स दैट आर हेल्पिंग कंट्रीज फाइनेंशियली बाय इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट। Students, this is your homework and you have to do it in your exercise notebook. First, you have to make a title page of the chapter, that is main agricultural products of the Muslim world. Then you will do brief question answers. Question number 1 is, which are the leading cotton growing countries in the Muslim world? The answer is, the leading cotton growing countries in the world are Egypt, Pakistan, Turkey, Uzbekistan and Sudan. Question number 2 is, which country is world's largest producer of sugarcane and how much does it produce? The answer is, Brazil is the world's largest producer of sugarcane. It produces 33% of all the sugar cane in the world. Number 3, which countries are the main rubber producing countries of the world? The answer is, the main rubber producing countries of the world are the following. Number 1, Indonesia. Number 2, Myanmar. Number 3, Sri Lanka. Number 4, India. Question number 4 is, which Muslim countries produce tea? The answer is, Muslim countries produce about 15% of the world's output of tea. They are the following. Number 1, Bangladesh. Number 2, Indonesia. Number 3, Iran. Number 4, Turkey. Question number 5 is, where was coffee discovered? The answer is, coffee was discovered in Somalia, Ethiopia area. Question number 6 is,
क्वेश्चन नंबर 6 इज विच ड्रिंक वॉज द नोबल्स ड्रिंक, वेयर वॉज इट डिस्कवर्ड? द आंसर इज कोकोआ वॉज अ ड्रिंक ऑफ द नोबल्स एंड इट वॉज डिस्कवर्ड इन मैक्सिको. क्वेश्चन नंबर 7, विच कंट्रीज आर फेमस फॉर द एक्सपोर्ट ऑफ डेट्स? द आंसर इज सऊदी अरबिया एंड इराक आर फेमस फॉर एक्सपोर्टिंग डेट्स. आफ्टर दैट यू विल डू डिटेल क्वेश्चन आंसर्स. क्वेश्चन नंबर 1 इज वॉट आर द मेन कंज्यूमेबल एग्रेरियन प्रोडक्ट्स ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड? इलेबोरेट. द आंसर इज फॉलोइंग आर द मेन कंज्यूमेबल एग्रेरियन प्रोडक्ट्स ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड. नंबर 1, शुगर. इट इज द प्रोडक्ट ऑब्टेन फ्रॉम द जूस ऑफ द शुगर केन, अ काइंड ऑफ टॉल स्ट्रॉन्ग ग्रास. द केन इज क्रश फॉर द जूस विच इज दैन बॉइल्ड इन ह्यूज ओपन पैंस. एज द वॉटर इन द जूस टर्न्स टू स्टीम द शुगर क्रिस्टल्स आर लेफ्ट बिहाइंड. पाकिस्तान प्रोड्यूसेस 3.5% ऑफ द वर्ल्ड्स शुगर. सेकेंड इज टी. इट इज वाइडली ग्रोन इन साउथ ईस्ट एशिया एंड अफ्रीका. इट ग्रोज बेस्ट ऑन माउंटेन स्लोप्स विद प्लेंटी ऑफ रेनफॉल बट इट मस्ट हैव वेल ड्रेन्ड सॉइल. मुस्लिम कंट्रीज प्रोड्यूस अबाउट 15% ऑफ द वर्ल्ड्स आउटपुट ऑफ टी, दिस बींग मेनली बांग्लादेश, इंडोनेशिया, ईरान एंड टर्की. नंबर 3 इज कॉफ़ी. इट इज़ मेड बाय रोस्टिंग द कॉफ़ी सीड्स एंड ग्राइंडिंग दैम फॉर ब्रूइंग. इट इज़ ऑल्सो प्रोसेस्ड इनटू इंस्टेंट कॉफ़ी दैट डज नॉट नीड टू बी ब्रूड. मुस्लिम कंट्रीज ग्रो 15% ऑफ द वर्ल्ड्स टोटल सप्लाई ऑफ कॉफ़ी. नंबर 4 इज वीट. इट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फूड क्रॉप. Most countries have to import huge quantities of wheat, but Pakistan and Turkey are among the very few nations that can grow enough to feed the whole of their population and still have some left for export. Number 5 is rice. It needs a great deal of water and heat. China and India are the largest growers of rice, producing about 2/3 of the world's supply. Question number 2 is, write a detailed note on cocoa. When Columbus found the New World of America, the cocoa plant is also known as cocao was discovered in Mexico. There, cocoa was drink of the nobles. It became a very popular drink in Europe in the 17th century. Chocolate as a sweet as we know it today was invented until 1847. Now, almost all cocoa is grown in West Africa and Southeast Asia, and it is used as a drink, but more especially for making sweets and chocolates. A kind of fat cocoa butter which is pressed out of the beans during manufacture is used in some cosmetics and medicines. Indonesia and Malaysia produce about 18% of the world's cocoa supply. After detailed question answers, you will do fill in the blanks. Number 1, Muslim countries produce 20% of the world's cotton. Number 2, Pakistan produces 3.5% of the world's sugar. Number 3, China is the world's biggest producer of cotton. Number 4, the rubber tree was originally found only in the Amazon rainforest. Number 5, Chinese prefer green tea. Number 6, Indonesia is the main producer of coffee in the Islamic world. Number 7, chocolate as sweet was not invented until 1847. Number 8, Malaysia is the world's leading producer of palm oil.